ये बंदर सो रहा था, तभी एक बीज लुढ़कता हुआ आता है और बंदर के पैर से टकरा जाता है। तो बंदर की आंख खुल जाती है। तो बंदर और हाथी उस बीज के पेड़ के पास पहुंच जाते हैं। बंदर उसको जैसे ही टच करता है तो फूट जाता है। तो बंदर डर जाता है। तो बंदर एक फली को तोड़ लाता है और फूल के पेड़ के पास जैसे ही फोड़ता है तो फूल की वर्षा होने लगती है। तो बंदर बहुत खुश हो जाता है। तभी बंदर के दिमाग में एक आइडिया आता है। तो बंदर सभी बीजों को इकट्ठा करने लगता है और बंदर रात भर मेहनत करता है। और जैसे ही सारे बीज इकट्ठे हो जाते हैं तो सभी जानवरों को इकट्ठा कर लेता है और जैसे ही एक पत्थर मारता है तो ऊपर रंग बरसने लगता है। तो सारे जानवर देखकर खुश हो जाते हैं और बंदर